أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءكم أو أبناءكم ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرین, ہم ایک ایسی قوم ہیں جن کے پاس ایک مسلمہ طور پر آسمانی دین موجود ہے. اس کے اپنی اندرونی اطلاعات کے مطابق اس نے قیامت تک قائم رہنا ہے, اور قیامت کے میدان میں جو نظام معدلت ہے, یعنی جوڈیشری جو قیامت کے دن کی ہے, وہ اس اسلامی قانون کے مطابق قائم کی جائے گی. تو ہم بحیثیت مسلمان ہونے کے اس بات کے ڈیوٹی باؤنڈ ہیں, پابند ہیں کہ ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ ہم کس مذہب کے لوگ ہیں, کس دین کے لوگ ہیں. اس نے ایک اسلامی ملک میں بھی زندہ رہنا ہمیں سکھایا ہے, اور بین الاقوامی سطح پر جہاں بھی کہیں جائیں وہاں بھی رہنے سہنے کے دستور ہمیں مہیا کیے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اسلام نے مسلمان کو کسی جگہ اس طرح بند کیا کر دیا ہو جس طرح کہ کسی جن کو کوزے میں بند کر دیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہوا. سہراست کے دریاست تہے بالو پرے ماست, مسلمان ایک شہباز ہے جو وادیوں اور پہاڑوں کی چوٹیوں سے ایک ہی رفتار سے گزرتا ہے, اور اس کو پستیوں اور بلندیوں سے نبٹنے کا ڈھنگ آتا ہے. آپ دیکھیں کہ مکے میں 13 برس گزرے ہیں اسلام کی آمد شروع ہونے کے بعد. مسلمانوں نے وہاں رہ کے دکھلایا ہے کہ عین دشمنوں کے منہ میں بیٹھ کے جینے کا کیا طریقہ ہے, اور جس وقت حالات اپنی انتہا کو پہنچے ترک وطن کر دیا ہے لیکن اپنے ملت کو نہیں چھوڑا. کوئی ایک آدھ ملک کا بندہ نہیں تھا. خدا کی زمین پر جہاں بھی کہیں انسانی آبادی ہے, اکا دکا بندہ تقریباً ہر ملک کا اسلام کو میسر آیا, اور اسلام نے اس کو اکوموڈیٹ کیا ہے. جب وہ عربی زبان نہیں جانتے تھے تو ان کو دین پہنچانے کا کیا ذریعہ ہوا؟ ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه لیبین لهم, سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 4 ہے. قرآن نے کہا ہم نے کوئی رسول بھی نہیں بھیجا جو اس قوم کی قومی زبان کو نہ جانتا ہو. اس قاعدے کے مطابق نوح علیہ السلام تشریف لائے, وہ اپنی زبان کی قوم کا نالج لے کر کے آئے. لوط علیہ السلام تشریف لائے تو ان کے علاقے میں جو اسپوکن لینگویج تھی وہ ساتھ لے کے آئے. اس قاعدے کے مطابق جب سرکار کل کائنات کی طرف آئے تو کل کائنات کی زبانیں سرکار کو آنی چاہیے. یہی وجہ ہے کہ سرکار کی بارگاہ ہمیں کوئی انٹرپریٹر نہیں ہوتا تھا. جس ملک, جس وطن, جس دیار کا آدمی کوئی سی زبان بولنے والا حضور کی بارگاہ میں آتا ہے تو سرکار اس سے سوال جواب بات کرتے وقت کوئی دقت محسوس نہیں کرتے. یہ بھی سرکار کے علم غیب کی ایک شہادت ہے کہ دوسری زبان جو میں نہیں جانتا ہوں
उसका नॉलेज मेरे लिए गैब है। तो सरकार अरबी स्पीकर थे, तो किसी दूसरी जुबान का इल्म जो है वो अरबी स्पीकर के लिए गैब का इल्म रखता है। तो इसका माना ये हुआ कि सरकार अगर गैब न जानते होते तो कुल कायनात की जुबानें आपके इल्म में ना होती। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, शहजादाए गौसे आज़म। एक मल्टी रेशल कम्युनिटी सरकार ने तरतीब दी और ऐसा टिपिकल एग्जाम्पल उसका मुतय्यन किया कि उससे कयामत तक सबक हासिल किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु पर्शियन स्पीकर हैं, लेकिन उनको इस्लाम का एक ऐसा आलिम बनाया कि सरकार ने उनके कंधे पे हाथ रख के इरशाद फरमाया कि अगर इस्लाम और ईमान कहकशां की चोटियों पर जो सबसे ऊंचे सितारे हैं उनको गैलेक्सीज अंग्रेजी में कहते हैं, मिल्की वेज भी कहते हैं और हमारे जुबान में उनको क्रिकेटें कहते हैं, सुरैया, आमतौर पर बेटियों के नाम भी लोग सुरैया रखते रहे हैं, अगर सुरैया पर ईमान चला जाता तो मेरी उम्मत के बाद रिजाल वो हैं जो कहकशां से उसे उतार के नीचे ले आते हैं। और बंदा वो है जो पर्शियन स्पीकर है। अला हाजल क्यास सोहैब रूमी के बारे में मुख्तलिफ रवायात बताती हैं कि वो पहले अरबी थे, कहीं रोमनों ने उनको पा लिया, उनको बेच दिया, फिर उधर रोमनों के हाँ ही वो पले, तो रोमन लैंग्वेज बतौर मिटर्नल लैंग्वेज के मादरी जुबान के वो इस्तेमाल करते रहे। उसकी बैकग्राउंड कुछ हो पर सरकार की बारगाह में हाजिर होने के वक्त वो अरबी नहीं जानते थे, वही रोमन बोलते थे। सरकार ने उनको किस तरह सिखाया होगा, तो ये बताया कि मुख्तलिफ अकवाम की मौजूदगी में जिंदा रहने का दस्तूर क्या है। तो हज़रत सुहैल यमनी, वो यमनी थे, वो तो अरबी स्पीकर थे लेकिन यमन की अरबी आज भी मदीना तैयबा की अरबी से काफ़ी मुख्तलिफ है। जब कोई आदमी यमन का आता है मदीना तैयबा में या मक्के में, उसको शॉपिंग में, खरीदो फरोख्त में, डीलिंग में खासी दिक्कत पेश आती है क्योंकि उनका तलफ़ और इनका तलफ़ आपसे काफ़ी मुख्तलिफ है। तो इसी तरीके से हिंदुस्तान उसके मुकाबले में काफ़ी दूर समझा जाता था। यही वजह है कि कभी सरकार ने ये फरमाया मुझे हिंदुस्तान से इस्लाम की खुशबू आ रही है, और हिंदुस्तान बड़े अव्वल फुर्सत में नबी पाक अलैहिस्सलाम के मिशन में शामिल हुआ। हजरत हैदर करार शेर खुदा रदी अल्लाह तुम का जो वजीर खजाना था वो हिंदुस्तान का एक जाट था। तिर्मिज़ी के अंदर हदीस आती है कि सैयदा आयशा तैयबा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा आप अलील हुई, बीमार हुई, तो हिंदुस्तान का एक जाट डॉक्टर था जिसने आके पहली मरतबा आपकी नब्ज़ देखी। और जनाब हैदर करार के दौर में जो बॉर्डर स्कीम के तहत आबादी हुई वो उसमें अक्सरियत जो थी वो हिंदुस्तान के जाटों की थी। इसका मतलब यह बड़ी अव्वल फुर्सत में मुख्तलिफ मुल्कों के लोग आकर के आबाद हुए, लेकिन उनको ये समझाना चाह न अरब तुम्हारा वतन है, न हिंदुस्तान तुम्हारा वतन है, न ईरान तुम्हारा वतन है, न रोम तुम्हारा वतन है, तुम्हारी वतनीत का राज ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पाकिस्तान के बनने और बनाने के वक्त यही नारा लगाया था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। इसका मकसद ये है कि पाकिस्तान जिसको कहते हो ये एक तनहा स्टेट है जो इस्लाम के नाम पर बनी है। मुस्लिम लीग की बुनियाद 1906 में पड़ी है और इसके बारे में मुख्तलिफ आरा हैं कि ये बांग्लादेश में इसकी बुनियाद रखी गई है, कलकत्ते में रखी गई है, लाहौर में रखी गई है, किसी जगह भी रखी गई हो, लेकिन वो 1906 और 7 के हेरफेर का ज़माना है। ये क्यों ऐसा हुआ, कहा 1885 में
हिंदुओं ने एक मंसूबा तैयार किया जिसकी बैकग्राउंड ये थी। ह्यूम नामी एक सिविल सर्विस का आला अफसर था, उसने जो लॉर्ड डेफरन था उससे मशवरा किया। उसने कहा कि बात असल में यह है कि इस वक्त हम इस ऐसे मुल्क में आके आबाद हुए हैं जिस मुल्क की जुबान हम नहीं जानते। वो हमसे अंग्रेजी में बात नहीं कर सकते, ना वो अंग्रेजी जानते ना हम उर्दू पंजाबी या हिंदी सिंधी जानते हैं। अब तरीका कार क्या हो, हमें लोगों के जज्बात और एहसास पढ़ने में मदद किस तरह मिले। फिर इसके बारे में उसे तजवीज़ दी कि एक वफादार और काबिल एतमाद हिजब इख्तलाफ होना चाहिए। वफादार हमारा हो लेकिन इख्तलाफ के नाम से अपोजिशन के नाम से काम करे। मिसाल के तौर पर हम एक काम करना चाहते हैं, हमें पता है हमें करना चाहेंगे तो हमारी मुखालफत अपोजिशन करेगी। हम अपनी अपोजिशन को उसका मुद्दई बना दें, वो कहे कि हम ये काम करवाना चाहते हैं, गवर्नमेंट नहीं मानती, हम उसके रद्द में बयानात जो है वो सरकारी तौर पर दे दें कि हम नहीं वो करना चाहते। आखिर उनके बार बार के इसरार पर वो काम कर दें जो हमने खुद अपोजिशन तैयार की हुई है। ये नूरा कुश्ती थी। इस तरह उन्होंने 1885 में इसकी बुनियाद रखी और इसका सरबराह जो है महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू मुकर्र हुए। अब ये रफ्ता रफ्ता बात फैलनी शुरू हो गई कि हिंदुस्तान आज़ाद हो जाएगा मगर जमहूरियत के नाम पर होगा, इस्लाम के नाम पर नहीं होगा। हत्ता के मौदूदी साहब ने अपनी जो तारीख़ हिंद लिखी है उसके अंदर लिखा, जब तक ये तुम इस्लाम का ठप्पा नहीं उतारोगे उस वक्त तक तुम्हें आज़ादी नहीं मिलेगी। इन इस्लाम का नाम लेना बंद कर दो। कल तक तो इस्लाम के नाम के वो हम ही नहीं थे, बाद में मुजद्दद कहलाने लगे। जैसा कि इसाफ और नाइला एक जोड़ा था जिन्होंने काबे शरीफ के अंदर बदकारी की थी, उनको फसिलाइज कर दिया गया था बतौर अजाब के, यानी पत्थरों में तब्दील कर दिया गया था बतौर सजा के। इसको अंग्रेजी में फसिलाइजेशन कहते हैं, उन्हें फसिलाइज कर दिया गया। अब दोनों वो पत्थरों की शक्ल में तब्दील हो गए। जो उनके गुनाह की सजा थी वो तो और थी, लेकिन ये ज्यादा संगीन सजा क्यों हुई? कहा कि इन्होंने एक तो कबीरा गुनाह किया है जो कतन किसी भी मजहब और दीन में हलाल नहीं है, दूसरा किया मुकद्दस मुकाम पर है कि जो इंतहाई पाकीजा जगह है और कबूल इबादत का जरिया है, इसलिए इनको वो इबरतनाक सजा देनी चाहिए जिसको कानून कहता है डिटरेंट पनिशमेंट, उनको उनका इंसदाद किया जाए कि आइंदा को ये जुर्म न करे। तो एक मूर्ति को उठाकर उन्होंने सफा पर रख दिया, दूसरे को उठाकर के उन्होंने मरवा पर रख दिया। रखा इसलिए कि ये लोग इबरत हासिल करें। बाद में लोगों ने उनको पूजना शुरू किया। अब हैरत होती है, जैसा कि इबन तैमिया को मुजद्दद कहने लगे हैं आप, ये दौरे हाजिर के जो दहशतगर्द हैं ये उसके बड़े कायल हैं, वहाबिया सारे उसको अपना इमाम मानते हैं। ये बात समझने वाली है, बादशाह के कोर्ट में मुनाजरा हुआ। हमारे सुन्नी में से सुक्की खानदान था, उन्होंने इसमें सबके ये सुक्की दोनों तलफ़ सही है, दोनों लिखे किताबों ने, हार गया, काफिर करार देकर के उसको जेल में भेजा गया, जेल ही में मरा। तो जिसको ये टाइटल मिला बाद में आने वाले ने उसको मुजद्दद मान लिया। इन्हें काबे शरीफ के अंदर बदकारी करने वालों को सजा दी गई, आने वाली कौम ने उनको माबूद मान लिया। इसी तरीके से बहुत सारे और भी वाकयात हैं जो करते वक्त किसी कौम ने इंतहाई कबाहत के साथ किए हैं और बहुत बड़ी बुराई है, बाद में आने वाले लोगों ने देखा देखी अपने सियासी अगराज के लिए कई तरह के नारे मार के, और कभी कभी मुजद्दद, कभी मुखिए इस्लाम, कभी क्या कभी क्या, कभी शेखुल इस्लाम, कभी शेखुल आलमीन, ये हमारे दौर में भी नारे आपने लगते देखे हैं। जिनको इस्तिंजा करने का भी ठीक तरीका नहीं आता वो शेखुल आलमीन, और जिनका ना आगा पता ना पीछा, पहले सैयद लिखा होता आखिर में शाह लिखा होता है,
सबको पता है ये हरगिज सैयद नहीं है, लेकिन लोगों ने सियासी इदारों के लिए देखना है कि किसी के साथ बराबर हमने चलना है, उसकी बराबरी के लिए क्या क्या टाइटल चाहिए। उसी के अंदर फिर मुफक्किरे मिल्लत भी, मुफक्किरे दीन भी, और मुफक्किरे रोटियां भी, ये सब तरह के मुफक्किर उसमें आ गए और नंबर पूरे करते हैं। तो मतलब मुद्दा ये था कि लॉर्ड डफरन जो है उसके सामने ह्यूम, उस सिविल सर्विस के अफसर का नाम था ह्यूम, HUME ह्यूम, कि ये कॉन्फ्रेंस खड़ी करनी चाहिए, ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसका एक दस्तूर और मंशूर लिखा गया। आज हमें जब बात करते हैं तो कहते हैं वो जी सियासी नजरियात हैं, उनमें से कोई सा भी आदमी इख्तियार कर ले, अगर सियासी तौर पर बात होती है हमें कोई इतराज ना होता। जैसा आज मुल्क में कितने इंतखाबात हुए हैं, कोई किस लीग में गया है, कोई किस लीग में गया है, कोई वैसे ही लीग में गया है, तो इस तरह हमें उनमें से किसी पर एतराज नहीं, क्योंकि इनका कोई दस्तूर मंशूर इस्लामी या गैर इस्लामी छपा हुआ मौजूद नहीं है। लेकिन ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है उसका एक दस्तूर और मंशूर था, उसके 5 अंसर थे, उनको पढ़ें तो फिर जायज और नाजायज का फैसला आप आसानी से कर सकते हैं। उनका ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस का मतलब यह है कि हमने इंडिया में बसने वाली सारे अफराद को की एक कौम बनानी है। उसका तरीकाकार क्या है, साफ तौर पर यह नाम लिखा है, कहते ना मुसलमानों का इस्लाम जिंदा रहेगा, ना हिंदुओं का हिंदू मत जिंदा रहेगा, दोनों को तोड़ फोड़ के एक मुश्तरका दीन बनाएंगे। बात समझ आ रही है, मुश्तरका दीन बनाएंगे। सबसे पहले उनकी सिविलाइजेशन जो है, उनकी तहजीब, इस्लाम की तहजीब जो है वो इस्लाम के बुनियादी खतूत हैं। मिसाल के तौर पर इस्लाम की सिविलाइजेशन है कि मस्जिद के अंदर जनाबत की हालत में नहीं जाना, ये सिविलाइजेशन का एक हिस्सा है। मसलन कुरान मजीद को बगैर वजू के हाथ नहीं लगाना, ये इस्लामिक सिविलाइजेशन का एक हिस्सा है। मुसलमानों की भी जो तहजीब है वो भी, और हिंदुओं की तहजीब को भी मिटा के एक नई तहजीब मुश्तरका बनाएंगे, जिसमें मुसलमानों और हिंदुओं का की तहजीब एक समझी जाएगी। लेकिन वो बनेगी कैसे, अक्सरियत के मुताबिक, तो मुसलमान 3 करोड़ हों और हिंदू 36 करोड़ हों, अक्सरियत किसके हुई। फिर इसका मतलब यह है कि मुसलमानों की जिंदगी में उनको ये बात सुनाई गई कि तुम्हें मुसलमान नहीं छोड़ा जाएगा। ये पहला अंसर था, इस्लाम की तहजीब बदलेंगे। दूसरा, न हिंदुओं का बुद्ध मत रहेगा, न मुसलमानों का इस्लामिज्म रहेगा, बल्कि दोनों को तोड़ फोड़ के एक दूसरे के करीब करने के लिए दोनों की सबका दीनी हैसियत को मिटाएंगे। आइंदा एक ऐसा दीन तैयार करेंगे कि जिसको आप समझेंगे कि ये इस्लाम और हिंदुइज्म का मलूबा है, मिक्सचर है। समझ में आ रही है बात। हमारा इस्लाम तो ऐसा है, लारत बिन वला याबिसन इल्ला फी किताब मुबीन, कोई खुशको तर चीज हमने नहीं छोड़ी जो बयान न की हो। अब वो तोड़ फोड़ के होगा क्या, दीन उनका होगा जो अक्सरियत का होगा। और ये ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है ये बाद में जारी हुई है, लेकिन पहला लेटर जो है सन 1851 में लिखा था ई एडमंड ने। ई एडमंड जो है वो उनका एक मजहबी लीगल एडवाइजर था, जो कानूनदान भी था और सियासतदान भी था। उसका दफ्तर कलकत्ते में था, उसने वहां से एक गश्ती लेटर जारी किया। उन्होंने कहा कि कलकत्ते से पेशावर तूरखम की जंजीर तक रोड के जरिए से आमदोरफ्त कर दी गई है, और रेलवे के जरिए से पूरे मुल्क का आना जाना एक कर दिया है, टेलीफोन और तार बरकी के जरिए से पूरे मुल्क की खबर एक कर दी गई है। अब पूरे मुल्क की जुबान एक होनी चाहिए और पूरे मुल्क का दीन एक होना चाहिए। ये आइडिया उसने 1851 में दिया, और बाद में ये 1885 में इसकी बुनियाद रख दी गई। दो बातें पता चल गई, एक उनका मजहब तब्दील, एक उनकी सिविलाइजेशन तब्दील करेंगे, दूसरा उनका मजहब तब्दील करेंगे। अब उलमाए देवबंद के लिए ये लम्हा फिक्रिया है, अगर वो अपने मजहब को छोड़ने के हक में नहीं है
तो फिर उस जमात में क्यों शामिल हुए। उसके बाद तीसरी बात यह है, उनका नाम तब्दील करेंगे, ना हिंदुओं का हिंदू ना मुसलमानों का मुस्लिम, बल्कि इंडियन, उनकी नेशनैलिटी भी इंडियन होगी, उनका नाम तब्दील कर दिया जाएगा, सबकी तहजीब एक होगी, सबका मजहब एक होगा। अब जब सबका मजहब एक होगा तो जब तक इस्लाम को मिटाया नहीं जाएगा उस वक्त तक सबका मजहब एक किस तरह होगा। तो जिस वक्त देवबंद के उलमाए किराम ने उसमें शमूलियत करके हमायत के दस्तखत किए, सिर्फ दस्तखत नहीं किए, मौली हुसैन अहमद साहब मदनी ने और एक किताब लिखी, इस्लाम और हिंदुस्तानी कौमियत, मुतहिदा कौमियत, और इस बारे में उनके सैकड़ों के हिसाब से लेक्चर मौजूद हैं, इस पर दलाल देते रहे कि हम इस मंशूर को तस्लीम करने के बाद हम अपने आप को इस्लाम को महफूज समझते हैं। इसकी मिसालें बड़ी मौजूद हैं। मदीना तैयबा में जाके आबाद होने पर जो यहूदियों से मुआहदा किया उसको मिसाल के तौर पर पेश किया कि सरकार ने हिंदुओं के यहूदियों के साथ कम्बिनेशन की या नहीं की। कितनी जहालत है, एक प्राइमरी के स्टूडेंट से भी ये बात करें। बिस्मिल्लाह, अल्लाह को जज़ाए खैर दे। एक प्राइमरी का स्टूडेंट भी ये राज जानता है कि हजरत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने मदीना तैयबा तशरीफ ले जाकर उनमें क्या फजा पैदा की कि तुम यहूदी यहूदी रहो, हम मुसलमान मुसलमान रहे, लेकिन मदीना शरीफ में रिहाइश के लिए हम चंद शरायत मुकर्रर करते हैं, अगर तुम पर कोई हमला आवर हो तो हम तुम्हारी मदद करेंगे, तुम्हारे मुखालिफ की हमायत नहीं करेंगे, और अगर हम पर कोई हमला आवर हो तो तुम हमारी मदद करोगे, हमारे दुश्मन की मदद नहीं करोगे। इसमें कोई मजहब की मिक्सचर है? हिंदुस्तान के अंदर जो उन्होंने कहा कि इस्लाम को भी मिटा देंगे और हिंदुइज्म को भी मिटा देंगे, एक नया मजहब जो इंडियन रिलीजन कहलाएगा, है मजे की बात करी? कोई समझने में दिक्कत है जरा पर भी? उस वक्त अल्लामा इकबाल मरहूम ने यह कहा था, हनूज अजम नदानद रमूज दी वरना हुसैन आमद जिदियो बंद ई चिबुल अजबीस्त। कहता है हुसैन हो और अहमद हो, कैसे पाकीजा नाम है। और ये इसने ये बात कही है, सरूद बर सरे मेंबर के दी जे वतन अस्त चे बेखबर जे मकाम मोहम्मद अरबीस्त। इसने कहा दीन का ताल्लुक वतन से होता है, कौमें औतान से बनती हैं, ये अल्फाज थे हुसैन अहमद साहब के, कौमें औतान से बनती हैं, मतलब ये अर्गिज नहीं हो सकता कि इस्लाम जो है वो खाकदान अर्जी का पाबंद है। हिजरत फिर किस लिए हुई? मक्के शरीफ जैसी किस जगह, कौन सी जगह है? लोग मक्का शरीफ छोड़ के हबशा गए कि नहीं गए? मदीने शरीफ को तकद्दस हजूर की हिजरत के बाद मिला है, लेकिन हबशा को कौन सा तकद्दस हासिल था? कहा हम दीन नहीं छोड़ सकते, वतन छोड़ सकते हैं, हमारा दीन जो है वो खाकदान अर्जी का पाबंद नहीं है, तालीमात इलाहिया का पाबंद है, हमारी तालीमात जो है वो इस्लामी है, आसमानी है, उसके मुताबिक हम चलते हैं। सरकार का ये जो मुआहदा था, इसी की खिलाफ वर्जी करने पर, इस धोखे पर उनसे भी बाद में जंगें हुई हैं। उसका नतीजा क्या निकला? अपनी तहजीब के बारे में तब्दीली कोई नहीं थी, मजहब के बारे में तब्दील कोई नहीं थी, नाम के बारे में तब्दील कोई नहीं थी, उनका मुआहदा सिर्फ दिफाई था, तो दिफाई में मिक्सचर तो नहीं थी, मर्जर तो नहीं था, या तो तुमने उसको मर्जर करना चाहा। किस कदर बेहूदगी है, लोगों की आंखों पर पट्टी बांधने की बात है कि नहीं? कहते सरूद बर सरे मिंबर के दीन से बता चे बेखबर से मुकाम मोहम्मद अरबीस्त। मिंबर पर बैठ के उसने ये बात कही है, ये जिसका मिंबर है उसके हक में खयानत उसने की है। क्यों? कि सरकार ने बताया हमारी कौमियत जो है वतन नहीं है, बोली नहीं है, हमारा जो है ना कौमियत वो हमारा दीन है, किसी भी वतन में रहेंगे उसी कौम के बन के रहेंगे, उसी के वफादार रहेंगे। ये हिंदी वो खुरासानी, ये अफगानी वो तूरानी, तो ऐ शर्मिंदा ऐ साहिल उछल कर बेकरा हो जा।
उजाला है, तमीज़े मिल्लत व आईने कौमों को, मेरे आले वतन में कुछ फिक्रे वतन भी है। अल्लामा इकबाल मरहूम, ये उसी जमाने की नज़्म है जिसको उन्होंने लिखी है। खुदा ताला उसे उसकी कब्र को हमेशा रोशन रखे। बहुत इंतहाई तारीकी के वक्त उसने रोशनी से सच्चे मजहब को उजागर कर दिया। अब दो बातें हो गई, एक इनकी तहजीब बदलेंगे, दूसरा इनका मजहब बदलेंगे। अब तहजीब और मजहब दोनों बदल गए, मुसलमान के पास क्या रह गया? बार बार सरकार के सामने कुफारे मक्का में ये बात नहीं चली कि कुछ आप हमारी बातें मान लें, कुछ हम आपकी बातें मान लें? आपने फरमाया फिर इसका मतलब ये तो नहीं होगा कि मुझे आसमान से कोई तालीम मिल रही है, आधी तालीम तुम्हारी हो, आधा कुफर हो और आधा इस्लाम, नार फिश नार फाउल, आधा तीतर आधा बटेर, ये तो नहीं चलेगा। जैसा हमारे दौर के भी कुछ लोग ऐसे हैं, सुनियों के पीछे भी नमाज पढ़ ली, वाहबियों के पीछे भी पढ़ ली, और कहते जी हमने तो कुरान के पीछे नमाज पढ़ी। एक मरतबा मेरे सामने हमारे मुरीदों में से एक शख्स ऐसा निकला जिसको दोनों तरफ जाता था, तो मैंने उसे पूछा ऐसा क्यों करते हो? उन्होंने कहा हमने तो कुरान के पीछे नमाज पढ़नी है। मैंने कुरान जिस मुंह से निकलता है उस मुंह को नहीं देखना? कहा हमें तो कुरान दे। मैंने कहा मैं दूध लाओ, कुत्ते वाले बर्तन में इसको डाल के देते हैं। उन्होंने कहा जी कुत्ते वाले बर्तन में तो नहीं पीता। मैंने कहा तो दूध की तरफ देख, कुत्ते वाले बर्तन की तरफ ना देख। उस वक्त ये बात उसकी समझ में आने लगी कि मजरूफ को इस्तेमाल करते वक्त जरफ को भी देखना पड़ता है। दो बातें थी, तीसरी बात ये कि इनका नाम बदलेंगे, मुसलमान नहीं कहलाएंगे, इंडियन नेशनल कहलाएंगे, इंडियन नेशनल। एक उसका अंसर ये था कि इनकी जुबान बदलेंगे, ना हिंदुओं की हिंदी ना मुसलमानों की उर्दू। आपको ये पता होना चाहिए जिस वक्त लोग इस मुल्क में आए अंग्रेजी नहीं जानते थे, तो दुकान पर सौदा लेने के लिए कहा अंडा चाहिए, अब कैसे किस तरह का अंडा चाहिए, तो वो पूछता दुकानदार क्या चाहिए, वो इस तरह बैठ के जमीन पर तो अंडे की तरफ इशारा करके कहता है कुकड़ों को। आपको याद है ये बातें इस मुल्क में गुजरी हैं। अब जो तो कोई जुबान बोलता है तो जुबान में जो कुछ होता है वो भी उसको जानना पड़ता है। अब जब मुसलमान उर्दू छोड़े, फारसी छोड़े, अरबी छोड़े, उसको दीन का नॉलेज कहाँ से मिलेगा? क्या इनकी जुबान कोई किसी की भी नहीं होगी, अक्सरियत की जुबान होगी। अगर ये अक्सरियत तुम्हारा फार्मूला है वो तो अव्वल से आखिर तक हिंदुओं की अक्सरियत है। इसका मतलब यह है कि अंग्रेज को निकालने के बाद आसमान से गिरा और खजूर में अटका, वो तो गैर मुल्की हुक्मरान है, उसको देर सवेर से तो किसी तरह निकाला जाएगा। लेकिन जो मुकामी भी हो और गिनती में तीन चार गुना ज्यादा भी हो, उनसे जान छूटने का क्या तरीका होगा? सिर्फ औरंगजेब आलमगीर के मौत के वक्त सिंगापुर तक जो सिख थे वो कहने लगे अब हम रंगू का बदला लेंगे। औरंगजेब का नाम उन्होंने बदल के रंगू रख लिया। मुझे वहां जाने का इत्तेफाक हुआ है तो जो पुराने वक्त के वहां मुसलमान थे उनसे पूछा, उनका ये बार हमारे सामने रंगू रंगू कहे, हमें पता ना चले किसको कहते हैं। यानी वो औरंगजेब आलमगीर चूंकि बाजार मुल्ला टाइप आदमी था, अकीदे के लिहाज से वह अभीज्म का आमी था। मैंने उसका अरबी से उर्दू में वो तर्जमा देखा जो उसने अपने कलम से लिखा था, वह माँ ओहिल्ला भी ले गैरिल्ला, ये जो गड़ी अफगाना है ना उसमें पुराना कुतुबखाना था, वो मैंने अपनी आंखों से देखा। जो वहाबियों ने तर्जमा किया है कि वो जानवर हराम हो जाता है जो अल्लाह के सिवा किसी और के नाम पर मशहूर कर दिया जाए, ये कह दिया जाए ये गौस पाक का बकरा है, ये जनाबी सईदा नफीसा के नाम का बकरा है, ये फलाम वली के नाम का बकरा है, यानी वो अल्लाह के सिवा किसी और के नाम पर मशहूर हुआ है। ये आलम इस्लाम में किसी का मजहब नहीं है। 1,24,000 से कमो बेश सहाबा गुजरे दुनिया में, किसी सहाबी का ये मजहब नहीं था।
इसका माना यह है कि ज़िबा के वक्त अगर अल्लाह को छोड़ के किसी और के नाम पर ज़िबा किया तो हराम होगा, उसका ज़िबा के माना। हत्ता के हमारे फुकहा ने यह बात कही है, अगर एक आदमी अपने आतिशकदे के नाम पर, ज़ोरोएस्ट्रियन है, आतिश परस्त है, अपने आतिशकदे के नाम पर एक जानवर मान देता है नजर के तौर पर, तो अगर मुसलमान को कहे कि तू ज़िबा कर दे, मुसलमान ज़िबा कर दे, वो खाना हलाल है। यानी मशहूर होना इसके माना नहीं है। ये औरंगजेब ने जो तर्जमा किया था ये वहाबियों वाला तर्जमा है। आलुल्लाह में से पहली अथॉरिटी जो है अहले बैत रसूल की है, दूसरी सहाबा किराम की है, ताबईन की है, अतबा ताबईन की है। करून उला से लेकर के वहाबियों के दौर तक किसी ने इसका ये तर्जमा नहीं किया। औरंगजेब ने इसका यही तर्जमा किया था जो वहाबियों ने किया। अकीदे के लिहाज से औरंगजेब की मुसलमान काफी तारीफ करते हैं, मगर मुझे उसकी एक ही तारीफ याद है। बाप के बदले उसको पता चला शायद किसी दूसरे बेटे को सल्तनत का ऑर्डर लिखते किसी और को बादशाह बना दे, बाप को गिरफ्तार करके जेल खाने में पहुंचा दिया। उस आदमी की क्या नेकी है, बाप को अपने हाथों से हथकड़ियां लगवाई। उसने देखा कि अब मैं बाहर तो जा नहीं सकता, उन्होंने कहा छोटे छोटे बच्चों को अंदर भेजा जाए, मैं उनको कुरान मजीद पढ़ा दूं। इसने उसकी आंखें निकाल दी और उसी नाबीनाई की हालत में वो जेल खाने में मरा है। जिस आदमी के नामे अमाल में ये नेकियां हो उसकी नेकी क्या है। एक आदमी बाप को हथकड़ी लगवाता है, जेल में भिजवाता है, जेल में आंखें निकलवा देता है, क्या नेकी है उसकी। हम तो समझते हैं माँ बाप पर हाथ उठाना तो गज़बे इलाही का दरवाजा खटखटाना है, खुद अजाबे इलाही मोल लेना है। जिनके हाथ उठे तो रब खाली ना मोड़े, उसकी आंखें निकाले। बहरहाल ये मुल्ला टाइप आदमी था, इस वो ज्यादा से ज्यादा असर लिया है वहाबी लोगों से, और उस वजह से ये तशद्दुद करता रहा सिखों के साथ, हिंदुओं के साथ। ला इकराह फिद्दीन, जबरन किसी को मुसलमान करना हराम है, ये दुरुस्त नहीं है। इस्लामी रियासत में ट्रिब्यूशन मुकर्रर की जाती है, जरे जिम्मियत, उनको ट्रिब्यूटरी अंग्रेजी में कहना चाहिए जिम्मी को। जैसे हम यहाँ पोल टैक्स नहीं देते, अब मौलवी साहब से लेकर पीर साहब से लेकर मजदूर तक पोल टैक्स है कि नहीं, ये वही है जिसका नाम ट्रिब्यूशन है, जरे जिम्मियत। तो जरे जिम्मियत भी जलालुद्दीन अकबर ने मनसूख कर दी थी, कहा मेरी हुकूमत जो है ये मुसलमान और गैर मुसलम के लिए एक जैसी है, इसलिए इनके ऊपर ये टैक्स जो है वो नहीं होगा। उन्हीं की दिलजोई के लिए उसने गाय की ज़िबा करने को भी मना करार दे दिया था। मगर इसका मुकाबला जिसने सबसे पहले किया था उनका नाम है मौलाना अब्दुल नबी मखदूमुल मुमालिक। अब इस वक्त जो भी किसी पीर का मुरीद है वो कहते मेरे पीर ने ऐसा किया है, वो तेरे पीर को उस वक्त नाक भी साफ करना ना आती हो उसने क्या ठीक किया होगा। मौलाना अब्दुल नबी मखदूमुल मुमालिक, किताब का नाम है सीरुल मुताखिरीन, वो एमए में भी लगती थी, फाजल फारसी में भी लगती थी, मैंने वो बहुत अच्छी तरह पढ़ाई है। पहला बंदा जो इस मैदान में से गुजरा है उसका नाम है अब्दुल नबी मखदूमुल मुमालिक। मालूम है ये बाद वहाबियों में ये ईजाद किया कि अब्दुल नबी नाम रखना शिर्क है, जिन्होंने पहले दीन की हिफाजत की उनके नाम ही अब्दुल नबी थे, उनको गधे की खाल में सी दिया, 6 महीने उसके अंदर रहे। इंसान थे, कजाए हाजत होती है, पेशाब आता है, बंदे को खुराक की जरूरत पड़ती है, पता नहीं किस तरीके से वो 6 महीने तक जिंदा रहे, लेकिन तड़प तड़प के उसी गधे की खाल में उन्होंने जान दे दी, लेकिन वापस नहीं हुए। उन्होंने कहा मरना मंजूर है, जिल्लत मंजूर है, सरकार की बारगाह में खयानत मंजूर नहीं। तू बहुत बड़ा बादशाह है, कोई हमाला की चोटियों से लेकर के काबुल के आखिरी सरहदों तक तेरी हुकूमत है, ये मैं मानता हूँ। ये मुझे इल्म है कि हिंद सिंध सागर कश्मीर नेपाल वगैरह वगैरह ये सारे तेरी हुकूमत के अंदर हैं, लेकिन मैं समझता हूँ जो कुल कायनात का शहनशाह है उसका नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जान दे दी। दूसरे आदमी मौलाना अब्दुल रजाक थे,
उनको गाय की खाल में उन्होंने सी दिया था, दीन इलाही की मुखालफत उन्होंने की थी। बाद में फिर इसने बाप अपने बाप दादे की रवायात से देखा लोग बहुत कंडेम कर रहे हैं, तो ये दूसरी तरफ निकल गया। अब दूसरी तरफ भी इंतहा को पहुंच गया। दूसरा मुकाबला सियासी लोगों में से दुल्ला पट्टी जिसका नाम है उसने किया था, पिंडी पट्टियां उसका दारुल खिलाफा था। 15 साल उसने मुतवातर जलालुद्दीन अकबर के साथ जंग रखी। जिन्होंने मुकाबला किया उनका नाम ही नहीं, जिनको उस मुकाबले का पता ही नहीं उनका कहा ये उस दौर के हीरो ये है। बड़ा अफसोस होता है, हकायक को छुपाना खुदा प्रस्त लोगों का काम नहीं। तो अर्ज कर रहा था ये जितने भी मुआहदे थे सरकार के यहूदियों के साथ उससे इंडियन कौमियत का सबूत नहीं मिलता, लेकिन इन्होंने उसका सबूत निकालने की ट्राई की। आपकी समझ में आ गया, उनकी तहजीब बदलेंगे एक, उनका दीन बदलेंगे दो, नाम बदलेंगे तीन, और उनकी जुबान बदलेंगे चार। पांचवा अंसर क्या था, ये जो इनके दिलो दिमाग में जनून है कि किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह ये फाइनल अथॉरिटी है, ये हमारे तमाम मुकदमात का आखिरी फैसला करेंगे, इनके फैसले के खिलाफ कुछ इकदाम नहीं किया जा सकता, ये जो जुनून है इसको दूर करने के लिए क्या करेंगे हम, इसको दूर करने के लिए हम एक ऐसी मुश्तरका बॉडी बनाएंगे जो ये फैसला करेगी कि तमाम तर मामलात के खा उनका मैट्रिमोनियल ला हो या लॉ ऑफ इनहेरिटेंस हो या उनके क्रिमिनल केसेस हों या उनके सिविल केसेस हों, किसी तरह के भी मामलात होंगे तो हम एक नई बॉडी बनाएंगे जो वो कानून तरतीब देगी, उसके अंदर कुरान और हदीस का कोई वजूद नहीं होगा, उसके मुताबिक फैसला नहीं किया जाएगा, ये जुनून मुसलमानों का हम दूर करेंगे। इसके बाद इन्होंने उनके अलम को उठाए रखा है। अब किस मुंह से कहते हो कि हम मुसलमान हैं, हम तुम्हारे साथ के, हमारे साथ का तो वो मुसलमान है जो तड़प कर मरा है, जिनके सर नेजों पे चढ़े हैं। लाडले हुसैन शाह गुलबर्गा शरीफ का सज्जाद नशीन वो हमारे मजहब का आदमी है। मौला फजला खैराबादी वो हमारे मजहब का आदमी है जो तड़प तड़प के जेलों के अंदर मरे या सूलियों पर चढ़ के उन्होंने जाने दी है। तुम तो हलवा खाने वाले मजनू हो, तुम्हारे मतलब तुम्हारा ये अकीदा नहीं है कि तुम हमसे हो, हम समझते हैं हमारे मुकाबले में तुम गांधी के ज्यादा हो। अच्छा, बाद में जिस वक्त काफी शर्त इनकी खराब हुई, खिलाफत की तहरीक चली। खिलाफत मुसलमानों की टर्मिनोलॉजी है, हिंदुओं की नहीं, लेकिन इन्होंने उनको ये एतमाद दिलाने के लिए कि हम तुम्हारे सच्चे दोस्त हैं, इन्होंने गांधी को खिलाफत का सदर बनाया। जो तहरीक खिलाफत थी उनका सदर गांधी था, इन्हें दूध था उसकी राखी करने के लिए बिल्ली को मुकर किया। गुरबा मीरो सग वजीरो मुंह शरा दी वहां कुनंद इं चुनी अरकान दौलत मुल्क रावीरा कुनंद। गुरबा मीरो बिल्ली प्रेसिडेंट है, सग वजीरो कुत्ता उसका वजीर है, मुंह शरा दी वहां कुनंद और चूहा चौकीदार है। ऐसी हुकूमत कितने दिन चलेगी? अल्लाह मेरा और आपका खात्मा सच्चे दीन पर करे। ये पांच अनासर कांग्रेस ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस के समझने के बाद कोई मुसलमान आपसे ही अगर पूछूं कल कि बताओ ऐसी इंडियन नेशनल कांग्रेस में मुसलमान का शामिल होना हलाल है, कोई मुसलमान ये नहीं कह सकता। लेकिन जब शुरू शुरू में आए तो जब हमारा पहला मुनाजरा हुआ, उस पहले मुनाजर ने कहा वो एक सियासी राय थी, कोई इधर हो सकता था या उधर हो सकता। मैंने कहा सियासी राय होती तो और बात थी, वो ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस का मंशूर क्यों नहीं तुमने पढ़ा, दस्तूर क्यों नहीं पढ़ा? ये सवाल उठा था कि मुसलमानों से जब दीन छुड़ाओगे तो वो तुम्हारे कहे पे कैसे चलेंगे। उनका हमें जबर करना पड़ेगा, ये बात उसके अंदर मौजूद है। आज भी मेरे पास वो किताबें मौजूद है जिनमें अंदर ये रिकॉर्ड है। तो मुसलमानों को जब जबर करके मार मार के मुसलमान हिंदू बनाएंगे तो फिर उसमें तुमने शमूलियत की, तुमने सियासी पार्टी में शमूलियत नहीं की, तुमने दीन के दुश्मनों और दीन को बिगाड़ने वालों की हमनवाई की है। इसलिए कयामत के मैदान में जहां वो पेश होंगे उन्हीं के साथ तुम्हारी पेशी होगी। अब इख्तिताम पजीर हुआ है वक्त, इसलिए बात खत्म करता हूं, मगर गालिबन इतनी बात समझ आ गई होगी।
आप देखते हैं कि जिन्होंने उस वक्त ये रवैया अख्तियार किया था आज वही दहशतगर्द हैं। तो दहशतगर्दी की मुजम्मत करते वक्त उनकी असल को जानना पड़ता है। पाकिस्तान के साथ इनकी अदावत जो इनकी पैदाइश में है, इनकी फितरत में है, इनकी घुट्टी में है, इनके अरबा अनासर में मरकूज है, आज वो उबल रही है, सामने आ रही है। आज तुम दहशतगर्दों को बुरा कहो और दहशतगर्द बनाने वालों को अच्छा कहो तो किस तरह कहोगे? हम समझते थे इन्होंने पाकिस्तान बनने की मुखालफत की थी। ये मौलवी फजल रहमान ने बार बार अखबार में दिया है, शुक्र हुआ कि हम पाकिस्तान बनाने के गुनाह में शरीक नहीं हुए। पाकिस्तान का बनना जिनकी नजरों में और इतकाद में गुनाह है, वो उसका चलना उनके लिए किस तरह दुरुस्त है? ये जुमले कह के वो किसको खुश करना चाहते हैं? उन्हीं को खुश करना चाहते हैं जिनकी रूहानी औलाद है। अल्लाह ताला मेरा और आपका खात्मा सच्चे दीन पर करे।